اللهم صل على محمد وآل محمد حق ماہ 5 12 14 51,214 روپے کے وزن گواہوں کی موجودگی میں مجھے اجازت ہے کہ سنت زہرا کے مطابق آپ کا نکاح شرعی وکیل کی حیثیت سے پڑھ دوں گا سر یار میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا امیر المومنین میرے مالک اپنے حفظ و امان میں رکھنا زندگی کا ایک نیا سٹیپ آج سٹارٹ ہونے جا رہا بس اپنا کرم بنائی رکھنا میرے مالک اللہم صلی اللہ جی السلام علیکم امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے طبیعت صحت ٹھیک ہوگی آج ہے جی وہ موسٹ اویٹڈ ولاگ جس کا آپ سب کو بہت بے صبری سے انتظار تھا تو آج ہے میرا نکاح آپ کی ہونے والی بھابھی پارلر پہنچ چکی ہیں تیار شیار ہو رہی ہیں گھر پہ سارے مہمان وغیرہ ہیں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کل آپ نے ڈھولکی والا ولاگ دیکھا تھا گھر پہ رش لگا ہوا ہے تو میں اندر ولاگ آج سٹارٹ نہیں کر سکا تھوڑا سا لیٹ اٹھا حیدر بس آ رہا ہے گاڑی ہماری واش ہو چکی ہے تھوڑا سا گاڑی کو بھی تیار کروائیں گے لیکن نکلنے سے پہلے میں آپ سب سے ایک ضروری بات کرنا چاہتا تھا میں نے سوچا گاڑی میں جاتے ہیں وہاں پر کوئی ہوگا نہیں دیکھنے والا ہیزیٹیشن نہیں ہوگی ایزی ہو کے میں اپنی آڈینس سے اپنی رجب فیملی سے بات کر سکوں گا ان شاء اللہ ولاگ ساتھ ساتھ کنٹینیو رہے گا جہاں جہاں جاتے جائیں گے ساتھ ساتھ آپ کو بھی دکھاتا رہوں گا لیکن سب سے پہلے ایک ضروری بات وہ کر لیتے ہیں اچھا جی ولاگ کے منٹس پورے کرنے کے لیے آج کے سارا دن میں بے تحاشا مومنٹس آئیں گے آرام سے منٹس پورے ہو سکتے ہیں کٹ ٹو کٹ دکھا کے ولاگ پورا ہوتا ہے لیکن یہ جو بات میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں یہ ہے دل کی بات اور ڈائریکٹ آپ کے دل پہ ہی جا کے لگنی چاہیے میں آپ کو سٹارٹ سے ایک سین بتا دیتا ہوں وہ یہ کہ میں شادی سے بہت بھاگتا تھا شادی سے بہت ڈرتا تھا میں نے سنی سنائی چیزوں پہ نا بہت زیادہ یقین کیا ہوا تھا کہ شادی کے بعد آپ کی کوئی لائف نہیں رہتی میں ذرا تھوڑا سا نا کھلا پھرنے والا انسان ہوں رات کو جس ٹائم مرضی آتا ہوں کوئی مسئلہ نہیں جب مرضی آؤں جب مرضی جاؤں کسی کا میں وہ نہیں ہوں کسی کو جواب دے نہیں سوائے اپنی ماں یا سوائے اپنے باپ کے دوسرا مجھے ڈر یہ لگتا تھا کہ میں کچھ ایکسٹرا پیار کرتا ہوں اپنے ماں باپ سے کیونکہ میں نے جو سیکریفائسز ان کو کرتے ہوئے دیکھا ہے نا اپنی ذات کے لیے اپنی بہن کی ذات کے لیے وہ بہت کم میں نے دیکھا تو میں کچھ ایکسٹرا ہی اٹیچڈ ہوں آپ سب جانتے ہیں اپنی اماں کے ساتھ اپنے بابا کے ساتھ تو میں بہت ڈرتا تھا کہ یار جو میرے گھر آئے گی وہ ہمارے گھر کو اس طرح کا رہنے دے یا نہ دے کیونکہ ایک عورت کے ہاتھ میں ہے وہ گھر کو چاہے سوار لے چاہے بگاڑ لے اور بس یہ سب ملی جلی چیزیں شادی سے میں دور بھاگتا تھا ان سب چیزوں کی وجہ سے بس پھر ہونا کیا تھا ساری چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہی آپ لوگ ساتھ ساتھ ولاگز دیکھتے رہے کس طرح گھر والوں نے کنوینس کیا کس طرح گھر والوں نے منایا مجھے شادی کے لیے ایک دن جو موسٹ افیکٹڈ بات تھی نا مجھے شادی کی طرف ٹرن کرنے کے لیے ایک دن رات کو میری اماں نے بیٹھ کے سے بات کی رات کو میں لیٹ نائٹ آتا ہوں تو اماں مجھے کھانا کھلا کے پھر سوتی ہیں اما نے تب میرے سے بات کی کہ اگر تو ڈر رہا ہے نا کہ تیرے جو گھر آئے میری ماں ہے نا مجھے سمجھتی ہے کہ تیرے جو گھر آئے گی تیرے گھر کو گھر رہنے دے یا نہ دے تو بیٹا یہ سب نصیب کی بات ہوتی ہے آپ کو شادی کرنی پڑتی ہے آپ نے اپنے لیے نہیں کرنی نا تو ایٹ لیسٹ اپنے ماں باپ کے لیے کرو یہ میں اپنے لیے کر رہا ہوں ایسا نہیں ہے کہ صرف ماں باپ کے لیے کر رہا ہوں میری اس میں رضامندی ہے میری اس میں خوشی ہے لیکن جو کنوینسنگ پوائنٹ تھا نا جو میری ماں نے مجھے کنوینس کیا وہ اسی بات سے میں ہوا تھا کہ اللہ کے اوپر چھوڑ کے آنکھیں بند کر کے بسم اللہ کرو بس پسند کرو لڑکی لڑکی پسند آتی ہے شادی کر لو اپنے ماں باپ کے اوپر یقین کر کے کیونکہ یہ آپ کے ماں باپ کی واحد خوشی ہے آپ اکیلے اکیلے بیٹھے ہو تو بس آپ کا بھائی 28ویں سال میں پھنس گیا تو اب آج وہ کام پورا ہونے جا رہا ہے نکاح ہونے جا رہا ہے اب یہ چلتا ہوں آپ کو سارا نظام دکھاتا ہوں سارا آپ کو سین سمجھاتے ہیں رات کے کچھ گیسٹ ہماری طرف ہی ہیں ڈھولکی سے رات کو لیٹ نائٹ واپس آئے تھے کچھ اپنے گھر چلے گئے کچھ آ رہے ہیں رستے میں ٹھیک ہے جہاں جہاں جاتے جائیں گے ویسے ویسے آپ کو سارا سارا سین نظر آتا رہے گا میں جہاں ولاگ کر سکتا ہوا میں کروں گا ادر وائز حیدر دیکھ لے گا یا سلمان پکڑ لے گا موبائل پکڑ لے گا کوئی نہ کوئی اپنے فیملی ممبرس کو میں پیچھے نہیں چھوڑوں گا ساتھ ساتھ رہیں گے آپ کو سارا ولاگ آج کا سارا نکاح جو ہے وہ میں خود دکھاؤں گا آ جائیں باقی یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو صبح صبح گاڑی آپ کے بھائی نے واش کروا لی تھی کیونکہ آج اس کے اوپر ہلکا پھلکا سا بکے شکے لگوائیں گے ریبن لوبن لگوائیں گے اور گاڑیاں تو اور بھی بہت آنی ہیں بڑی بڑی گاڑیاں بھی آنی ہیں بھائی صاحب لیکن جب تک بڑی گاڑی اپنی نہیں ہوگی تب تک آپ کا بھائی اسی پہ جائے گا میٹر پہ بھی اس پہ گیا تھا اور اپنے نکاح پہ بھی اسی پہ جاؤں گا منگوی گڈیاں تو میں تو سانو کو شوق نہیں ہے یہ بڑی اچھی بات کہی آپ یہ ان ظالموں نے کل کا میرے ساتھ ایک ظلم کیا ہوا میرے ہاتھ پہ انہوں نے نوٹ رکھا ہی نہیں اوپر ہی مہندیاں لگاتے رہے ابھی تک نشان نہیں اتر رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم آئے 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 رونقاں لگیاں نے السلام علیکم محمد بسترے لگے ہوئے جی ناشتہ ابھی کر کے سارے فری ہوئے ہیں کیسے ہو سب ٹھیک ٹھاک تیاری پوری پاپا اچھا مما حیدر آ گیا میں سلون جا رہا ہوں ٹھیک ہے آپ لوگ ریڈی شیڈی ہو کے مجھے فون کرنا اور میں تیار ہو کے وہاں سے گھر آؤں گا آپ لوگ کو پک کریں گے پھر آگے نکل جائیں گے ٹھیک ہے لیٹ مت ہونا گاڑی میں کپڑے وغیرہ سارے میں نے رکھ لیے میں بس آ رہا ہوں تیار ہو کے اوکے ہاں جی کی حال ہے ٹھیک ہے تو اور لے آیا پیسے یار یہ بس یار تو پاگل تو نہیں ہو گیا
क्या करने इतने पैसे बेवकूफ आदमी, ध्यान से भाई सर्वटे ना मेरी जान पड़े किसी पे। ओके चल ठीक है, लड़ाई होगी लड़ाई होगी लड़ाई होगी, ना लड़ो ना लड़ो, मेरे भ्रा निकाले। यार मुंडा पागल हो गया, होर किनिया कापियां लेनी है, कापियां लेनी मारी खुशी ना खराब करो। हाँ दो ये शॉपर तब ये भरा हुआ है, ये देखो ये भरा हुआ है, कम है और कितनी लेनी है, मिट्टू सही आ रहे कम। चलो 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 चलो, अल्लाह ही खैर करे। पागली होए पागली होए पागली होए पागली होए, नहीं बहुत काट है अभी भी। जी आ गए हो? हाँ जी मैं आ गया हूँ, कोई टीटो पट नहीं आपने लगानी। ये जरा लॉकेट तो चेक करो इसका, क्या दिखा लॉकेट दिखा, ये देखो आए आए एड्डा तू रज्जब बट लाइट। अच्छा मेरी बात सुन लो, कोई रंग बदली नहीं करनी, सिर्फ यहाँ पर शेवर लगा दो और स्टाइलिंग कर दो, दैट्स इट ठीक है। ये तो कपड़े बहुत कुछ करें यार, बड़ा पंगे लेता यार। कपड़ा पहनता हूँ करेंगे ना, चलो करो करो शुरू करो जल्दी करो। अच्छा जी शेवर वगैरह लगवा लिया, अब जो है कपड़े चेंज कर लेते हैं, करें नहीं, नहीं शेवर क्यों लगाना, अभी तो स्टाइलिंग मेकअप वगैरह करना है। की करना है मेकअप करेंगे, नहीं आज चपेड़ा मारांगा ना बेटा, मेकअप कब नहीं करना, क्या करना है, डार्क सर्कल करवा लो। डार्क सर्कल, डार्क सर्कल जो है ये मेहनत की निशानी है, मेहनत करने वाले जो है रातों को सोते नहीं है, ये उनके डार्क सर्कल है ठीक है। सिर्फ डार्क सर्कल आप छुपा लो और कोई मेकअप थोड़ा कर लेंगे। चल कपड़े लिया ये कल भी बड़ी मुश्किल बनी थी हमने, बता तेरा भाई जरा फिट है अभी, है फिटिंग में अच्छा है। ओके जी तो स्टाइलिंग वगैरह हो चुकी है, अब होने लगी है मेरे भाई की स्टाइलिंग। भाई कहाँ से करवानी स्टाइलिंग, करवानी कहाँ से है? एक बड़ी क्यूट चीज मैंने देखी है, ये चेक करो क्या देख रहे हो। क्या नाम आपका? कासम मेहदी। आपका? ताजी। बहुत प्यारे आप दोनों भाई, ब्लॉग देख रहे हो? सब्सक्राइब किया नहीं? बिस्मिल्लाह रहमान। यार जो बंदा अपने निकाह वाले दिन भी लेट हो उसकी क्या सजा है? उसकी सजा ये है कि एक रस्म होती है दोस्तों भाइयों की, नहीं ऐसी कोई रस्म नहीं है, थोड़ा सा ही लेट हुआ बस, मैक्सिमम से मैक्सिमम हम पौने घंटे के अंदर अंदर इमाम बारगाह पहुंच जाएंगे। सबसे पहला जो हमारा प्रोसेस है वो इमाम बारगाह पहुंचना है, निकाह हमारा इमाम बारगाह में, उसके बाद का क्या प्रोसेस है वो आपको साथ के साथ पता लगता रहेगा। आए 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 इधर तो रश लगा हुआ। हाँ जी क्या हाल है भाई, ठीक ठाक? ठीक हो बाबा, कैसे हैं? ठीक, ऑल गुड। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। ओए होए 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 लानत बेशुमार, क्या तुम कसम से अंबी वाला मुंह निकाल के आ गए हो, शर्म नहीं आती तुम्हें? क्लीन शेव क्यों किया ये तुमने? यार वैसे ही पकड़े गए थे। नहीं कैसे हो भाई, ठीक ठाक? चले भाई निकले, रेडी है सारे भाई? अम्मा जी मम्मा आए आए आए, आपकी तो फिर मैचिंग हो गई आज, जबरदस्त है। मम्मा शेरवानी पहना दो, शेरवानी मैंने बस नहीं पहनी, बाकी सारा ड्रेस वगैरह पहन लिया, शूज पहन लिए, शेरवानी आपने पहनानी। अब दिखाता हूँ जी आपको के फाइनल लुक क्या है और क्या पहनना है इसके ऊपर, जो कल से आपसे मैंने छुपाया हुआ है वो रहा ये, और ये इसके सबसे ज्यादा कमेंट्स आए थे जब मैंने आपसे पूछा था कि क्या पहने, दिखाओ जी फिर करो। आए बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, और क्या हुआ? अच्छा चलो क्या हो गया, चेक करो सही है, प्यारा नहीं लग रहा? बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है। आप हंस रहे हो, रो क्यों रहे हो? चेक करो ठीक है, ओके हाँ जी ठीक है। चलो यार आ जाओ आ जाओ, ये ना हाथ लगा के मैंने कल रील देखी है, वो वारने लगती है, माँ उसकी वो पोटी कर देती है ऊपर से, उसने किया भी अभी सारा प्रोग्राम अभी बढ़ चला। नहीं नहीं ये जी केक बनवाया आपके भाई ने, कबूल है वाला, ये जब सेरेमनी होगी जब इमाम बारगाह से फ्री होंगे फिर इसको कट करेंगे और दिखाऊंगा भाई आपको तभी मैं। टाइम देखा मैं ठीक हूँ, टाइम देखा मैं ठीक हूँ, बैठो आप इधर, टाइम देखा अब बैठे रहो, मैं ठीक हूँ। ओए होए यार मोहम्मद उधर बैठो फिर, चलो आओ फिर, कर रहा है ये अब आ रहा है, सबसे जल्दी इसका फोन आया था और सबसे लेट ये उधर आ रहा है। क्या हाल है, क्या हाल है भाई, ठीक ठाक? शुक्र अल्लाह पाक, आप सुनाए ठीक है? मुझे टाइम देखा निकले यार, वो टाइम देख रहा तू, टाइम देख भाई, मैं आपका वेट कर रहा था बैठा कब से, मुझे कहा था मैं रास्ते में मिल जाऊंगा। एजल किधर है? एजल घर, कल मेरा कंधा है। खेल गए हो ना, खेल गए हो ना, ड्रामेबाजी खेल गए हो ना फिर। चलो बिस्मिल्लाह करो, चलो
यार मेरे साथ एक जो है वो मैरिड कपल बैठा हुआ है, सारा जहान ही जानता है। मुझे बताओ ये मेरे जो पेट की गुड़गुड़ आई कब ठीक होगी? ये जब तू सिग्नेचर कर लेगा ना और कबूल है कह देगा तब ठीक हो जाएगी। उसके बाद भी रहेगी जी, उससे आपका क्या कहना है? ऐसे ही होगा। मेरी जब बारी थी ना, मेरा तो सांस बंद हो गया था, जुलकर परेशान हो गया कि कुड़ी ने कितने नाते नहीं कर दे। मैंने पहले कहा मुझे पानी पिलाओ पानी पिलाओ पानी पिलाओ। अच्छा मैं 3-4 बार मिल चुका हूँ ना फैमिली के साथ, भाभी को भी, जब भी उसके घर के करीब जाना ना मेरे पेट में अजीब बटरफ्लाई गुड़गुड़ गुड़गुड़ होने लग जाती है। अभी भी यही सीन है, यकीन करो। नहीं हमारे वो तो नहीं, हम मतलब खुश होते थे, लेकिन ये जो निकाह वाली फीलिंग है ना वो फल्ला बड़ी खतरनाक अजीब सी, मतलब समझ नहीं आ रही। पता नहीं कितनी चीजें भूल गई होगी पेट में होती है ना अगर, तब अब टेंशन नहीं है। अगर सर में होती ना फिर टेंशन। सर में रात को तेरे हो रही थी ना मेरी, क्योंकि सर का दर्द है ना वो आपको इशारा मिल रहा होता है ये बाद में भी सर का दर्द बनेगी। नहीं सर में नहीं, नहीं नहीं सर में नहीं, नहीं मेरे पेट का दर्द है ना तो उसका मतलब ये है कि यार चलो खाने पीने ऐसे होंगे कि खुला ऐसे बंद। नहीं मेरे मेरे सर में बिल्कुल नहीं है, पेट में अजीब कंफ्यूजन कंफ्यूजन गुड़गुड़ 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 शदीद। बस तुम्हें अब हो जाएगा, तुम्हारी जो सिंगल लाइफ है वो खत्म हो गई। अल्लाह ख्याल उस बात की टेंशन ले। कुछ जो आधी चीजें मेरी रह गई है ना वो इसलिए भी रह गई है, मैंने सारे जहान के काम तो खुद करने हैं, अब ये मिठाई तक मैंने खुद लेनी है। अकेला है ना भाई? हाँ जी अकेला हूँ, बस जो मेरे भाई हैं, जो भाई बने हैं वो एंड टाइम पे तो आते हैं। एंड टाइम पे आते हैं। हाँ। कौन है वैसे? ये तू सामने जो खड़ा। अच्छा, मेरी बात कर। मेहरबानी शुक्रिया। ओके जी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी लोकेशन पे पहुंच चुके हैं। एक मिनट अम्मा को उतर लेने दे, अम्मा को उतर लेने दे। आ जाओ मम्मा, मम्मा मुझे सुसु आ गए यार मेरे पेट में बहुत दर्द हो रही है मम्मा। ऐसे नहीं कर दो, साल डेढ़ और लेट कर लो मम्मा। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ज्यादा वेट नहीं? अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम बाबा, ये कागज सारे आपने पकड़े हुए हैं? रेडी? हाँ जी, क्या हाल है? ठीक ठाक? बहुत प्यारे लग रहे हो। अस्सलाम वालेकुम जी, माशाल्लाह सेम टू यू मेरी जान। ठीक ठाक? माशाल्लाह माशाल्लाह, आइजल नहीं आई लेकिन चलो कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ इंशाल्लाह। ओके जी, मौका वारदात पे पहुंच चुके हैं और आखिरी घड़ियां करीब हैं। खैर करे यार, मम्मू ना सुसु आ गया। अच्छा जी, लेडीज की जो साइड है वो अलग है और जो मेल्स की साइड है वो अलग है। तो अभी सारे पीछे हैं, मैं चुप करके व्लॉग कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर निकाह भी होगा, फिर जाएंगे लेडीज वाली साइड पर। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हमरा रजब अली इब्ने मोहम्मद अफसल, क्या मुझे इजाजत है बेटी कि मैं आपका निकाह सुन्नत जनाब ज़हरा के मुताबिक इन गवाहों की मौजूदगी में हक माह 5, 12, 14 हक माह 5, 12, 14 51,214 रुपए के वजन गवाहों की मौजूदगी में मुझे इजाज़त है कि सुन्नत ज़हरा के मुताबिक आपका निकाह शरीय वकील की हैसियत से पढ़ दूँगा सर। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलावात। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद जिंदाबाद जिंदाबाद मुर्दाबाद मोहम्मद।
हो गया शुक्र अल्लाह मेरा कदा मीठा करना थैंक्यू भाई जान थैंक यू शानी भाई जी जी भाई जान शानी भाई अच्छा भाई जान ये ले ये पकड़े जरा भाई मेरा भी चेक करें चेक करें हैदर भाई नहीं हो रहे देखो हैदर भाई ने तैयार करते हुए सारी खाई है हाँ जी राजी बाजी हो करा लिया जे काम है करा लिया जे काम खुश पता नहीं लगा अच्छा किधर अम्मा चलो जी पहले रोलो रोलो दुआ मांग मिलती रोलो पहले चलो इधर तो हो क्या हाल है पागल रो क्यों रही अम्मा किधर है अम्मा हाँ जी राजी मिशन सक्सेसफुल मिशन सक्सेसफुल मिशन सक्सेसफुल हो गया हैं खुश हो ये लगा हुआ है लो जी राजी बाजी हो गया ये काम जो होना था कंडा फंसा हुआ था निकल गया ठीक है भाई निकल हंस ले अच्छा जी अभी हम जा रहे हैं शूट के लिए आपकी भाभी मैं और अब तो कह सकते हैं ना बेगम कह सकते हैं भाई अब हाँ अब तो कह सकते हाँ जी अच्छी पहले भी कह ही रहे था हाँ जी लीगल हो गया शूट करवाना है लाइट बिल्कुल जा रही है तो करीब करीब जोन सी भी हमें लोकेशन नजर आएगी हमने कर लेना और सारे रिश्तेदारों को हमने भेज दिया है एक और जगह पे जहाँ पर केक कटिंग होगी रिंग सेरेमनी होगी सारा कुछ होगा शूट करवा के फिर वहाँ जाते हैं जिंदगी का सबसे मुश्किल तरीन काम ये भाई हंस रहे कभी कहते हैं पीछे से हक करो कभी कहते हैं आगे से हक करो कभी कहते हैं माथे पे चुमी करो यार क्या चीजें लेते हो जान जान के हैं मैं आप लोगों की तस्वीरें देख के खुश होते हैं खुश ही तो होते हैं लेकिन ये बात है कि यार जरा थोड़ी सी हेजिटेशन भी होती है ना आप नहीं सेटिस्फाइड होते रज्जब भाई उधर से चल के आए रज्जब भाई पीछे से चल के आए हैं भाई सबसे मुश्किल तरीन काम है जी ये शूट करवाना और मेरा ख्याल है अगर आप कपल नहीं है लव मैरिज वाले फिर ज्यादा मुश्किल है ना की कर रहे हो डेंगू हो गया तो फिर तुम्हारी चक्रों में डेंगू हो जाए अच्छा मुबारक हो जी आपको आवाज भी निकल रही मेरी भी नहीं निकल रही तुम्हारी भी नहीं निकल रही क्या चक्कर है आप बहुत प्यारे लग रहे हो अल्लाह पाक खैर का टाइम लाए शूट सही हो गया पसंद आ गया अच्छा हो गया चलें अब रेस्टोरेंट में सारे वेट कर रहे हैं अच्छा जी आ जाओ अच्छा जी अभी सीन ये है कि रिंग सेरेमनी होनी है केक कटिंग होनी है उसके लिए रेस्टोरेंट है खाना शाना जहाँ पर सारा हुआ है सारे मेहमान वहाँ पहुँचे हुए हैं हमारा शूट हो गया अच्छा हो गया कमल का दुल्कनन का बहुत बहुत शुक्रिया साथ साथ रहे अब चलते हैं रेस्टोरेंट वहाँ जाके देखते हैं क्या सीन है आ जाओ अच्छा जी रेस्टोरेंट पहुँच चुके हैं पहले होगा खाना पीना खाना पीने के बाद फिर अपना जो साईं साहब आए हैं ढोल वाले अपना काम दिखाएंगे तुमने तबाही मचा दी है हैं तबाही मचा दी है भाई ओके सही है सरकार आई थी पुलिस सड़क आ भाई है क्या हाल है बहुत शुक्रिया खाना खाया क्या हाल है ठीक ठाक है हैविंग फन खाना सही है मजेदार है बस खाना शाना खा लें अच्छा जी जबरदस्त खाना शाना खा लें फिर माहौल बनाते हैं ठीक है कैसे हैं आप भाई ठीक हैं शिदादे ठीक हो खाओ खाओ एंजॉय करो हाँ जी कैसा ओके भाई कैसा टेस्ट है फिट है भाई ओके भाई मजेदार चलो थैंक गॉड खाएं तस्वीरें खिंचवाता फिर रहा हूँ मैं आपको रोटी की पड़ी हुई अम्मा जी हाँ जी ओके कैसा टेस्ट है आ रहा हूँ जान ओके ओके सरकार ओके कुछ जान छाड़ दो रोटी दी पूरा तो रोटी तो टाइम तो ही आएगा तो देखो जरा
भाभी भाभी टाइम देखा ना आपने, गलत बात नहीं है आप लोग जिस टाइम पे आए हैं गलत बात नहीं है, हमारी टाइमिंग देखी ना, बड़ी बात है घर आना था आप लोगों ने। चलो खाओ रोटी कोई गल नहीं, खानी तुसी फिर भी आ जी, खाओ बिस्मिल्लाह करो। हां जी मैं टाइम पे निकाल के टाइम पे भी आ गया। बस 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 मैं तुम्हारी कॉल रिकॉर्डिंग सुना दूंगी जिसमें पहले की थी, खाना खाओ। भाभी की भी एंट्रेंस होने लगी, फटाफट बैठ जाता हूँ मैं। लो जी बिस्मिल्लाह, आका बिस्मिल्लाह। ओके नाइस। Woo!
अच्छा भाई सीन ऐसे है कि रिंग सेरेमनी हो गई, केक कटिंग हो गई, चेक कर रहे हो, नोटू ही नोटू इकट्ठा हो गया आपके भाई के पास, और यहाँ पर भी ऑल सेट ऑल क्लियर हो रहा है। आपकी भाभी अब अपनी सोलोज दिलवा रही हैं और इसके बाद हम फ्री हैं, बस अम्मा से पूछते हैं फिर व्लॉग एंड करते हैं। लेकिन ये व्लॉग यहाँ पर एंड नहीं हो रहा, आपकी भाभी हमारे साथ घर जाएंगी, शायद ना जाएं, पता नहीं इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती, ये आपको मैं नेक्स्ट क्लिप में बताता हूँ। और ये है आपके भाई की अंगूठी जड़ी सोरे लो आई है। ओके जी, खत्म हो गया किस्सा, हो गया निकाह अभी। हाँ मतलब आज फंक्शन खत्म हो गया, फंक्शन खत्म हो गया, अभी हम जा रहे हैं घर और हमारे साथ जा रही हैं आपकी भाभी। लेकिन मैं अब ये व्लॉग मजीद कंटिन्यू नहीं कर सकता, मैं नहीं चाह रहा कि एक व्लॉग ही एक घंटे का बन जाए। फिलहाल के लिए व्लॉग कर रहा हूँ यहाँ पर एंड। जैसा कि आपको कहा था कि सारा आज का फंक्शन आपके साथ साथ मैं करता रहूँगा शेयर, कोशिश पूरी की है, उम्मीद आपको पसंद आया होगा। अगर आज का व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, कमेंट करके बताएं। सारे जवान बच्चे बच्चों को मौला ऐसा दिन माँ बाप को, हाँ जी आमीन सुम आमीन, कमेंट करके बताएं कैसा लगा कैसा नहीं लगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। होती है मुलाकात, होती है मुलाकात कल एक नए व्लॉग के साथ। आपकी भाभी को घर लेके जा रहे हैं, देखते हैं क्या रस्म और रिवाज वहाँ पर होते हैं। अल्लाह हाफिज़।